बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। जहाँ भी रहें खुश रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। प्यारे दोस्तों, गर्मी का मौसम ख़त्म हो रहा हो और सर्दी का मौसम आ रहा हो, ऐसे में जो दरमियाना मौसम होता है, जब रात के वक्त सर्दी थोड़ी हो जाती है और दिन के वक्त गर्मी होती है, तो ऐसे मौसम में अगर किसी को कोई मसला हो, कोई बीमारी हो, तो इस मौसम में आने वाली तकरीबन 90% बीमारियों को आप एक ही दवा से ठीक कर सकते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं उन बीमारियों के बारे में जो इस मौसम में लोगों को लग सकती हैं। 6 बीमारियों के बारे में जिक्र करूंगा और एक ऐसी दवा के बारे में आपको बताऊंगा, होम्योपैथी की एक ऐसी दवा जिसको इस्तेमाल करके आप इन 6 बीमारियों पर काबू पा सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले से आपसे गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक आप हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। जब दिन के वक्त गर्मी होती हो और रात को थोड़ी ठंड हो जाती हो, ऐसे मौसम में और जब साथ में बारिशें हो रही हों, ऐसे मौसम में अगर आप लोगों में से किसी को 6 बीमारियों में से कोई बीमारी लग जाए तो आप एक ही दवा इस्तेमाल करके इन 6 बीमारियों पर काबू कैसे पा सकते हैं, ये सारी तफसील आज की वीडियो में आपको मिलेगी। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को पूरा देखिएगा। तो नंबर 1 पे बात करते हैं। सबसे पहले ये वाला जो मौसम होता है, मरतूब मौसम जिसको कहते हैं या नमी वाला मौसम होता है, जब गर्मी जा रही होती है, सर्दियाँ आ रही होती हैं, ऐसे में बारिशों का मौसम होता है, तो हबस का मौसम भी होता है। ऐसे में अगर किसी को ज़ुकाम लग जाता है, नाक बंद होती है, शदीद किस्म का ज़ुकाम होता है, लेकिन शर्त ये है कि मौसम ये वाला हो जब दिन गर्म हो और रातें ठंडी हो, यानी मानसून का जिसको आप मौसम कहते हैं। इस मौसम में अगर किसी को ज़ुकाम लगता है तो आप जो दवा इस्तेमाल करेंगे इस मौसम के ज़ुकाम को ठीक करने के लिए, उसका नाम है डलका मारा। जी, तो डलका मारा इस्तेमाल आपने कैसे करनी है ये मैं आपको वीडियो के आखिर में बताऊंगा। अब दूसरी बीमारी के बारे में आपको बताता हूं कि दूसरी बीमारी जिसको आप ठीक कर सकते हैं इसी मेडिसिन से, डलका मारा से, वो है जोड़ों का दर्द। फिर वही बात करूंगा कि जब रातें ठंडी हो और दिन गर्म हो, यानी मानसून का जिसको आप सीजन कहते हैं, ऐसे में हवा में जो नमी है, फिजा में नमी है, वो बहुत ज़्यादा होती है। ऐसे में अगर किसी को जोड़ों का दर्द शुरू हो जाता है, इसके अलावा नहीं, यानी कि सर्दी या गर्मी की बात नहीं है, सिर्फ ये वाला जो मौसम है, ऐसे में अगर किसी को जोड़ों का दर्द शुरू हो जाता है तो उसकी दवा भी डलका मारा ही होगी। यानी इस नमी वाले मौसम में, मरतूब मौसम में, अगर किसी को जोड़ों में दर्द शुरू हो जाए, किसी भी जोड़ में, चाहे वो कंधे का जोड़ हो, चाहे वो घुटनों का जोड़ हो, चाहे वो कोहनी का जोड़ हो, कोई भी जोड़ हो, लेकिन शर्त यह है कि वो इस मौसम में हो, आप उसको डलका मारा दवा से ठीक कर सकते हैं। तीसरी बीमारी की बात करते हैं। तीसरी बीमारी है डायरिया। अगर किसी को इस मौसम में, जो नमी वाला मौसम होता है, बारिशों वाला मौसम होता है, मानसून का जिसको आप मौसम होता है, सर्दियां आ रही हूँ, गर्मियां जा रही हूँ, इस मौसम में अगर किसी को डायरिया का मसला या जिसको आप मोशन भी कहते हैं, उसका मसला हो जाए और हर दफ़ा जो पहाने का रंग है वो बदला हुआ हो, एक जैसा ना हो, तो इस मौसम में आने वाले डायरिया के लिए जो मेडिसिन होगी वो भी डलका मारा ही होगी। कैसे आपने इस्तेमाल करनी है, किस तरह आपने अपने डायरिया को दुरुस्त करना है डलका मारा दवा से, वीडियो के आखिर में मैं आपको ये इंशाल्लाह बताने वाला हूँ। चौथी बीमारी के बारे में बात करते हैं। चौथी बीमारी है स्किन के अमराज, यानी खारिश और फिंसियाँ। खास तौर पर जो नमी के मौसम में आने वाली खारिश होती है, जैसे ही बारिशें शुरू हुई, गर्मियाँ जा रही हैं और सर्दियाँ आ रही हैं, इस मौसम में, नमी वाले मौसम में अगर किसी को खारिश शुरू होती है, फिंसियाँ बन जाती हैं या फिर खुश्क खारिश होती है, तो ऐसे मौसम में जो आने वाली खारिश होती है उसको आप डलका मारा दवा से बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। पांचवी बीमारी है वेजाइनल इन्फेक्शन। अगर किसी फीमेल को इस मौसम में, यानी नमी वाले मौसम में, बारिशों वाले मौसम में, जब रातें थोड़ी ठंडी होती हो, रात को थोड़ी ठंड हो जाती हो और दिन को गर्मी होती हो, तो ऐसे में आप वेजाइनल इन्फेक्शन, यानी औरतों की जो पेशाब वाली जगह होती है वहाँ पे अगर इन्फेक्शन हो जाए, वहाँ पे खारिश हो जाए, वहाँ पे स्वेलिंग हो जाए, लेकिन शर्त ये है कि वो इस मौसम में हो, इस मौसम की वजह से हो, तो आप वहाँ पे भी इस मर्ज को आप डलका मारा दवा के इस्तेमाल से ठीक कर सकते हैं।
आखिरी बीमारी के बारे में आपको बताते हैं। सबसे आखिर में आपको ये बताएंगे कि अगर बड़ी उम्र के अफराद में, चाहे वो मर्द हो या औरत हो, जो ही बारिशों का सीज़न आता है, गर्मी का जो एंड वाला सीज़न होता है, उस मौसम में जब बारिशें शुरू होती हैं, नमी हो जाती है फ़िज़ा में, ऐसे में अगर किसी बड़ी उम्र के फ़र्द में खांसी का मसला हो जाए और वो हो भी इसी सीज़न की वजह से, जब खुशक गर्मी थी, अगर किसी को ऐसे खुशक गर्मी में खांसी का मसला हुआ है तो उसके लिए आपने डलका मारा दवा का इस्तेमाल नहीं करना, बल्कि जब नमी वाला मौसम होता है, नमी होती है फ़िज़ा में, तो ऐसे में अगर किसी को खांसी का मसला शुरू हो जाए तो आप डलका मारा दवा का इस्तेमाल करके इस तरह की खांसी को ठीक कर सकते हैं। और अब बताते हैं कि आपने डलका मारा का इस्तेमाल कैसे करना है। डलका मारा लेनी है होम्योपैथिक स्टोर से या होम्योपैथिक शॉप से आपने ले लेनी है, चाहे वो आप पाकिस्तानी लें, चाहे जर्मन की लें, चाहे इंडियन लें, वो आप अपने हिसाब से डलका मारा 30 ताकत में ख़रीद लीजिए। ये वाली मेडिसिन आप इस्तेमाल कर लीजिए। और बीमारी चाहे कोई भी हो, जो 6 बीमारियां मैंने आपको बताई हैं, इनमें से कोई बीमारी भी हो, आपने डलका मारा का इस्तेमाल करना है। अगर बहुत ज़्यादा शिद्दत है बीमारी की, चाहे ज़ुकाम की शिद्दत है, जोड़ों के दर्द में शिद्दत है, या बाकी जो बीमारियाँ हैं उनमें शिद्दत है, आप बहुत ज़्यादा तंग हैं, तो उसके लिए आपने 5 से 6 मरतबा दिन में, यानी 2-2 घंटे या 3-3 घंटे के बाद इस दवा का इस्तेमाल करना है। छोटे बच्चों के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं यही मेडिसिन 2 से 3 कतरे 1 चम्मच पानी में डाल कर उनको इस्तेमाल करवा लीजिए। अगर बड़ी उम्र के अफराद हैं तो 10-10 कतरे सुबह, दोपहर, शाम। अगर नॉर्मल मर्ज है तो सुबह, दोपहर, शाम। अगर मर्ज की शिद्दत ज़्यादा है तो फिर 2-2, 3-3 घंटे के बाद आप 2 घूंट पानी में डालकर इस्तेमाल कीजिए। इस मेडिसिन के बारे में अगर आपका कोई और सवाल हो या इसके अलावा आपका कोई और सवाल हो तो आप नीचे वीडियो के नीचे कमेंट्स बॉक्स में अपने कमेंट्स करके सवाल पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब दिया जाएगा। उम्मीद है आज की वीडियो आपने पसंद की है। वीडियो को पसंद किया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि आपके साथ साथ दूसरे लोग भी इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकें। मिलते हैं नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।